एक सुंदर बगीचे में एक छोटी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था चिंकी। चिंकी बहुत प्यारी और दयालु थी। एक दिन चिंकी ने देखा कि एक बूढ़ी दादी माँ रास्ते में गिर गई है। उसके फल सब बिखर गए थे। दादी माँ उठने की कोशिश कर रही थी। चिंकी तुरंत उड़कर गई और जोर से चिल्लाई, चीं चीं चीं। पास के बच्चों ने चिंकी की आवाज सुनी। वे दौड़ कर आए और दादी माँ की मदद की। उन्होंने दादी माँ को उठाया और उसके फल इकट्ठे किए। दादी माँ बहुत खुश हुई। उसने बच्चों को धन्यवाद दिया और मिठाई दी। चिंकी भी बहुत खुश थी। उसने सोचा, छोटा होना मतलब ये नहीं कि मैं किसी की मदद नहीं कर सकती। उस दिन से चिंकी हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहती थी।